वाह गाइस, आप देख सकते हो। ये देखो गाइस, वाह बहुत बढ़िया। ये देखो बड़ा ट्रैक्टर, कितना बढ़िया ट्रैक्टर है गाइस, आप देख सकते हैं। इसको आज हम इनबॉक्सिंग करने वाले हैं। देखते हैं हमारा ट्रैक्टर ये कैसे चलता है गाइस, आप देख सकते हैं। चलिए इसको हम बाहर निकाल लेते हैं ट्रैक्टर को। यहाँ से गाइस ये खुलेगा, इसको खोल लेते हैं। वाह ये देखो कितना बड़ा ट्रैक्टर है गाइस, आप देख सकते हो। वाह बहुत बढ़िया गाइस, आप देख सकते हो कितना बढ़िया ट्रैक्टर है मेरा। ये देखो बहुत बढ़िया है। ये देखो गाइस, ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वाह बहुत बढ़िया गाइस, आप देख सकते हो कितना बढ़िया ट्रैक्टर है। चलो इसको हम चला के देखते हैं। ये देखो गाइस, वाह ये गाइस बैटरी से नहीं चलता, इसे धक्का मार के चलाना पड़ेगा इसको। आप देख सकते हैं कितना स्पीड है। इसको मैं चला के देखते हैं कैसे चलता है ये। ये देखो गाइस कितना स्पीड है मेरे ट्रैक्टर का। ये देखो बहुत तेज भाग रहा गाइस। चलो इसको हम चला के देखते हैं हमारा ट्रैक्टर कितना स्पीड में चलता है ये। वाह बहुत बढ़िया। वाह गाइस, आप देख सकते हो कितना स्पीड है हमारे ट्रैक्टर का। ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। वाह बहुत बढ़िया। ये देखो गाइस कितना बढ़िया इसका टायर है गाइस, आप देख सकते हैं। वाह ट्रैक्टर बहुत बढ़िया है। वाह बहुत बढ़िया गाइस, आप देख सकते हो। ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वाह बहुत बढ़िया। ये देखो गाइस कितना बढ़िया ट्रैक्टर है, आप देख सकते। वाह बहुत बढ़िया। इसका स्टीयरिंग देखो गाइस, ये देखो स्टीयरिंग कितना बढ़िया है। वाह गाइस, आप देख सकते हैं इसमें भी ट्रैक्टर बना हुआ है। वाह ये देखो इस पे ये वाला ट्रैक्टर बना गाइस। ये देखो गाइस ट्रैक्टर ही पलट गया। ओ ये देखो क्या हो गया।